संतोष, आपको कोई एजेंट कॉल आई है। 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 दोस्तों, वीडियो देखने से पहले ये वाला काम ज़रूर कर लें। ये सब्सक्राइब लिखा है ना, काला काला SUBSRAB, ठीक है। इस पर एक बार टच कर लें तो ये इस तरह से घंटी आ जाएगी इसमें, और घंटी आने के बाद फिर इस पर एक बार टच करें और ये ALL पर क्लिक कर दें घंटी पर, ठीक है। उसके बाद में एक ऑप्शन इस साइड आएगा अंगूठे का निशान, तो इस पर भी एक बार टच कर ली तो इस तरह से ये भी काला हो जाएगा। दोनों चीज़ काली होना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों यहाँ पर टच करने के लिए। आप आगे वीडियो देखिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल रिंग फॉर यू पर। आज हम आपको बताएंगे संतोष नाम की रिंगटोन को कैसे डाउनलोड करना है। संतोष नाम की राशि कुंभ होती है। संतोष नाम काफ़ी अच्छा होता है। संतोष नाम के लोग काफ़ी अच्छे होते हैं, आकर्षित होते हैं। आइए बताते हैं आपको आगे की प्रोसेस, कैसे रिंगटोन को। आइए बताते हैं आगे की प्रोसेस। पहले आपको जाना है क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र में लिखना है संतोष नाम रिंगटोन डाउनलोड, इसको सर्च कर देना है। फिर आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे बहुत सारी रिंगटोन आपको दिख जाएंगी। संतोष, कृपया अपना फोन उठाएं। संतोष, कृपया अपना फोन उठाएं। संतोष, कृपया अपना फोन उठाएं। संतोष। इस तरह से आप रिंगटोन को डाउनलोड कर लेंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।